दोस्तों में आप लोग का स्वागत है। और दोस्तों हमारे पास आ गया है Realme Band। जी हाँ, इसका मैं आपको फर्स्ट इंप्रेशन यहां पर देने वाला हूं। ये आपको तीन अलग अलग कलर्स में मिलेगा। एक येलो कलर है जो हमारे पास है, एक ग्रीन और एक ब्लैक कलर है। वैसे दोस्तों डिजाइन की बात करेंगे, आपको बहुत ही हल्का मिलता है, 20 ग्राम का है। और जो स्ट्रैप है दोस्तों, ये आपको TPU मटेरियल मिलता है। उसके अलावा जो क्लिप आपको मिलती है फिट करने के लिए, वो बहुत ही अच्छा है। एक स्मार्ट वॉच जैसा दिया, तो आपके हाथ में अच्छा फिट हो जाएगा। और साथ में दोस्तों आपको डायरेक्ट चार्ज वाला फीचर मिलता है। आपको सिर्फ यहाँ पर इस स्ट्रैप को इस तरीके से निकालना है और इससे आप डायरेक्टली चार्ज कर सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों डिस्प्ले की बात करेंगे, आप देखेंगे आपको थोड़ा सा कर्व्ड डिस्प्ले मिलता है। ये कलर डिस्प्ले है और साथ में आपको एक बीच में वर्चुअल कैपेसिटिव होम बटन दिया है। इसी से आप जो वो डिस्प्ले में नेविगेट कर सकते हैं। और बहुत सारे फीचर्स आपको मिलते हैं, स्पोर्ट्स मोड मिलते हैं, कंटिन्यूस हार्ट रेट है और बहुत सारे फीचर्स। तो उसका एक पूरा अनबॉक्सिंग और पूरी डिटेल्स मैं आपको दे दूंगा। वैसे दोस्तों आपका क्या ख्याल है Realme Band के बारे में और क्या प्राइस आप एक्सपेक्ट करते हैं, आप मुझे जरूर से नीचे कमेंट करके बता सकते हैं।